तो अभी हम बांध की तरफ जा रहे हैं, गाड़ी में वेल्डिंग कराने हैं कुछ चीज़ें, इसी वजह से अभी निकले हैं। लेकिन काम हो जाएगा तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं रहेगी। यहाँ पे ये रहा हमारा काला तेंदुआ। तो बंद होता है। ये निकलेगा तो नहीं। ये तार तो नहीं, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं। पता चला तार ही जल गया होगा। अरे इनसे पाना ले लेना, इनसे पाना लेके खोल लेना उसे, वेल्डिंग करवा दे इनसे पाना ले। देते नहीं यार, नहीं देंगे भाई, ये बहुत तेज चलेगा। बात 6 दिन के लिए यार अच्छा ही लगता है ना, एक दिन का काम है ना। मैं मांग लेता हूँ। नहीं देगा, मैं बार बार आने से कोई फायदा नहीं। $2 बेकार है भाई। नहीं देगा। इनसे हाँ ये दे देगा एक बार को, इनसे लेने सोना एक बार को ये दे देगा, ये नहीं देगा। चाबी का चाबी लगा इसमें, एक बार देखियो कितना बोल रहा है। नहीं अभी भी और चाहिए। पकड़ना भाई जरा इसको। भाई क्या कर रहे हो तुम? मैं अभी फ़िलहाल कुछ नहीं कर रहा, यही कर रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ। और असाइनमेंट में था अभी, तो अभी काम जो है लॉकडाउन छूट गया था। अब हम भाई भाई बहुत गाने बोल रहे हैं। मजाक स्टार्ट कर रहा हूँ यार। तोड़ी है तो फिर मज़े नहीं दिलाए हैं। दिलाए भाई तो फिर मज़े भी तो उतना ही दिलाया है ना जितना तोड़ा है। उससे ज़्यादा ही दिलाया है बल्कि। थोड़ा हो रहा है और फिर उंगलियाँ दबाएंगी इसमें। टाइम लग जाए, करवा दे नाटक। नहीं यहाँ पर यार मिलेगा नहीं, इसका एलएनजी नहीं मिलेगी, बात माना वो। वो भी बाइक ही बनाता है। बाइक नहीं बनाता वो करता है। ठीक है ये, हाँ ये सही है। ठीक है पानी डाल दो। नहीं अब ठीक है, अब ठीक है, उंगली नहीं आ रहा ना। हाँ ठीक है अब ठीक। पानी डाल दे। वायर जल जाए पता चला पूरा ही। किस नाम से चैनल बना रखा तुमने? फ़ोन निकालो यार, चलता है आगे तो फोन लगे मेरा। वेल्डिंग निकलेगी तो नहीं ना अब? पक्की बात। बिल्कुल डाकू सा बन रहा है। ये मास्क लाए कहाँ से तुम, पहले ये बताओ। ये मेरा भैया आए थे। अच्छा डॉक्टर है ना। हाँ हाँ वो देखे ये बढ़िया है, मतलब प्रॉपर सुरक्षा आँखों से लेके मुंह तक। और उस्ताद हाँ, तो बाइक का हैंडल हमारा परफेक्ट हो चुका है। अब हम घर की तरफ चल रहे हैं। अब घर जाके देखते हैं इसमें और क्या क्या रह गया है, तो वो चीज़ें भी सही करेंगे। तो
आज के लिए यही वीडियो था। बस जो भी था आज इसी में, मतलब बाइक के टायर खोले गए, उसको सही किया गया, वेल्डिंग कराई गई इसके गर्दन पे, ताकि प्रॉपर तरीके से सही से रहे और अच्छे से चले। और आज की वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ। थैंक यू सो मच फॉर विजिट है।